Good morning all. This is Mejoshi sir. I welcome you all in Success Engineering classes. In today's session, we are going to solve some numericals on the concept of composite members in the subject of our strength of material, or we can say mechanics of structures. So to start with, what is composite material? The composite material, composite member kya hota hai? सर कंपोजिट मेंबर होने के लिए इन सिंपल लैंग्वेज अभी बात कर सकते हैं हम लोग वी आर डिफाइंड बाय टू आइडियाज या इट विल हैव टू क्राइटेरियाज टू बिकम एन कंपोजिट मेंबर द फर्स्ट क्राइटेरिया दैट वी आर गोइंग टू अज्यूम विल बी द फर्स्ट क्राइटेरिया दैट वी आर गोइंग टू अज्यूम विल बी फॉर कंपोजिट मेंबर इज दैट इट विल हैव मिनिमम टू डिफरेंट मटेरियल्स सो व्हेनेवर अ मेंबर इज मेड अप ऑफ more than one different material it is called as an composite member second one the important criteria that we follow for a member to be a composite member will be strain produced in the members are always equal so what is the first criteria to start with composite member if somebody is new yeah we can revise the complete concept then we can go for that second numerical and फिर हम लोग आगे का सेशन कंटिन्यू कर सकते हैं श्योर चलिए कंपोजिट मेंबर में सर ने क्या कहा द फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया इज E1 इज इक्वल टू E2 क्या कहा सर ने सर हैज रिटन E1 इज इक्वल टू E2 व्हाट दैट E स्टैंड्स फॉर सर E स्टैंड फॉर स्ट्रेन इन द मटेरियल अगेन What is a strain? As per Hooke's law, we have studied that part, and what we can say, so strain can be found out using the concept of stress and strain with the help of Hooke's law. Generally, Hooke's law tells us sigma is directly proportional to E, and sigma is equal to capital E into small e. Iska use karke hum log likh sakte hain. What is small e? It is sigma upon capital E is equal to small e. So E is equal to sigma upon capital E. So this is the formula जो हम लोग use करना चाहेंगे हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं it is sigma upon E is equal to sigma upon E. But what is sigma? It is for first material. So we can mention it as sigma 1 upon E1. And this can be written as sigma 2 upon E2. So that is a perfect idea to write sigma 1 upon E1. Sigma 2 upon E2. But we are interested to find some formulas out of this context. So what we can say, E1 can be shifted on this part. We can say sigma 1 is equal to E1 upon E2 into sigma 2. E1 upon E2 into sigma 2. Agar hum log properly dekhenge, to ye jo part hai, kya jisa kehte hai E1 upon E2. What is E1 and E2? Anybody will let me know. So E1 is generally called as modulus of elasticity. It is an Young's modulus. What is E1? It is an Young's modulus. And when we go for that ratio of Young's modulus, so that ratio can be considered by a name which is called as an modular ratio. Kya kehte hain usse hum log? Modular ratio. And hum log likhte hain, we can write sigma 1 is equal to M into sigma 2. So this is a very basic formula jo hum log use kar sakte hain. That is sigma 1 is equal to M into sigma 2. Similarly, we know the load, obviously the axial load which is applied on that member will be shared by all the members. Matlab jo composite member hai, jisme ek se jyada material hai. Abhi hum log assume karte hain, chaliye do material hai. Sure. तो जब मैं कंपोजिट मेंबर पे कोई लोड अप्लाई करता हूँ तो लोड कौन एब्सॉर्ब करेगा कौन सस्टेन करेगा कौन रेजिस्ट करेगा तो कंपोजिट मेंबर में होने वाले दो मेंबर्स रेजिस्ट करेंगे तो हम लोग कह सकते हैं अगर दो मेंबर्स है तो ये जो पी वाई साहब लोड हमने अप्लाई किया है वो दोनों ने शेयर करना चाहिए लेकिन एक बात इम्पॉर्टेंट है ध्यान में रखिए ये दोनों मेंबर्स कभी भी वो लोड इक्वली शेयर नहीं करेंगे मतलब आप ये नहीं कह सकते कि P is equal to P1 plus P2, but P1 and P2 are equal, so it can be 2P1 या 2P2.
ऐसे कुछ इन्वेंशन मत कीजिए, इट इज नॉट पॉसिबल. बट वी कैन से पी इज इक्वल टू पी वन प्लस पी टू. वॉट इज पी इज इक्वल टू पी वन प्लस पी टू. बट डू यू नो वॉट इज द फॉर्मूला या वॉट इज द रिलेशन ऑफ पी एंड सिग्मा? लोड एंड स्ट्रेस के बीच में क्या रिलेशन है? हाँ सर पता है हमें. वॉट वॉज दैट कंसेप्ट? सिग्मा इज इक्वल टू पी बाय ए. तो सपोज सिग्मा इज इक्वल टू पी बाय ए है, हम लोग क्या लिख सकते हैं? P is equal to sigma A. So we can say A sigma. So we can say P is equal to A into sigma. या आप कह सकते हैं P is equal to sigma into A. Sure. अगर P का value sigma into A है तो कोई बच्चा बात करना चाहेगा, ये भाई साहब P को ऐसे रखे हम लोग यहाँ पे, सही बात है. ये P1 के जगह पे क्या लेके आएंगे? So ये P1 है तो ये क्या बनेगा? 1 1. So it will become sigma 1 A1. It will become sigma 1 A1. Now we can try for P2. What can be P2? So P2 can be sigma 2 A2. So what we can conclude? P can be given by simplest formula. Sigma 1 A1 plus sigma 2 A2. Sure? Is that clear? Everybody has got the understanding of the numerical? Matlab, sir, to conclude and to score 100% full marks of this topic, what is required to be done? Sir, it's simple idea hai. Jab bhi koi numerical aayega, jab bhi point se ya parameter se jis pe focus karna chahenge, kya koi bachcha mujhe batana chahega? Sir, these are the parameters jo agar hum log perfectly dekhte hai, to hamara kaam ho jayega. So, those parameters pe aaj hame dekhna hai, baat karna hai, focus karna hai. Sahi baat hai? Very good. Sir, it may be डिफरेंट वर्डिंग, अलग अलग वर्डिंग होंगे क्वेश्चन में, न्यूमेरिकल में, जो हमें इंडिकेट करते हैं कि वो क्वेश्चन में, वो न्यूमेरिकल में, वो बॉडी में अलग अलग कॉम्बिनेशन फंक्शंस अवेलेबल है, अलग अलग मटेरियल्स अवेलेबल है. श्योर? तो ऐसे हम लोग बात कर सकते हैं कि कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए कंपोजिट का हमें मिनिमम कौन कौन सी बातें लगेंगी. एक टाइम वो चेकलिस्ट बनाते हैं, देन वी स्टार्ट विद सम न्यूमेरिकल, एंड फिर वो न्यूमेरिकल में वो सारी बातें अवेलेबल है कि नहीं हम लोग चेक करेंगे, तो जिसका यूज करके हम लोग आगे जा सकते हैं. सही बात है. तो देखिए एंड मुझे बताइए, सो व्हाट आर द मिनिमम रिक्वायरमेंट्स इन एन न्यूमेरिकल टू सॉल्व दैट पार्ट? सो व्हाट शुड बी फाउंड आउट एज एन गिवन डाटा? गिवन डाटा में हम लोग क्या ढूंढेंगे? सर एक बेसिक इक्वेशन अपने पास, पी इज इक्वल टू सिग्मा वन ए वन प्लस सिग्मा टू ए टू. मतलब न्यूमेरिकल स्टार्ट करने में या आगे जाने के लिए हमें दो चीजों की जरूरत पड़ेगी. एक का नाम होगा एरिया, सो इट विल बी जनरली कंसीडर्ड एज ए वन और ए टू. इट विल बी जनरली कंसीडर्ड एज ए वन या ए टू. समटाइम्स इफ दे स्पेसिफाई अस, सपोज इट इज अ स्टील, इफ इट इज कॉन्क्रीट, इफ इट इज सीमेंट समथिंग. सो स्टील है, ब्रास है, एल्यूमिनियम है, अलग अलग वर्डिंग आ सकते हैं. लेकिन हमें कहाँ पे फोकस करना है? हमें दो डिफरेंट मटेरियल पे फोकस करना है. एक मटेरियल को एक नंबर देना है और दूसरे मटेरियल को दो नंबर देना है. इज दैट क्लियर? दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट. मतलब जब भी हम लोग कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो हमारे सबके दिमाग में क्या बातें आएंगी? हमारे सारे दिमाग में बातें यही आएंगी कि सबसे पहले हमें वो गिवन न्यूमेरिकल से क्या चाहिए. हम लोग कोशिश करेंगे, एक चेकलिस्ट बनाएंगे, एंड अगर चेकलिस्ट हमें समझ में आती है तो हम लोग इजिली आगे जा सकते हैं. श्योर? फॉर दैट चेकलिस्ट, सो वी जनरली गो फॉर एरियाज. इट मे बी A1, it may be A2. We can say it is AC, AS, AST, ABR, AAL. मतलब aluminium है, brass है, steel है, copper है, something. Simple fashion, A1 है, A2 है. Second thing, what do we require is generally the value of P. Generally, value of P is required to solve the numerical. कभी कभी डाटा में कुछ चेंज करके बाकी का वैल्यू अवेलेबल करके पी भी नहीं देते. इन सच केसेस स्टिल वी कैन डू द पर्पस. सही बात है. तो उसमें कुछ फर्क पड़ने वाली बात नहीं है. वी कैन इजीली डू द थिंग. सो इट इज पी. बराबर? तो ये पी यहाँ पे आएगा, ए वन ए टू आएगा. बट तो हमें चाहिए क्या? हमें चाहिए सिग्मा वन सिग्मा टू, दैट इज स्ट्रेसेस विच आर इंड्यूस in both the members. So this is which are induced in both the members, sigma 1 and sigma 2. So aise case mein hum log kya kar sakte hai? So ye sigma 1 and sigma 2 do unknown hai. Dekhiye hum sabne basic maths padha hai. What is the basic rule? Maine hamesha bola hai, numerator ke piche mat bhago. Go to the basic.
जितना बेसिक आपका अच्छा होगा आपको आगे की सारी बातें आ जाएंगी. श्योर 100%. सो व्हाट इज दैट बेसिक कंसेप्ट? सो बेसिक कंसेप्ट टेल्स मी इफ वी आर हैविंग टू अननोन्स, इफ वी आर हैविंग टू अननोन्स एंड वी आर हैविंग ओनली वन इक्वेशन, इफ वी आर हैविंग टू अननोन्स एंड वी आर हैविंग ओनली वन इक्वेशन, इन सच केसेस कन्वर्ट दोस टू अननोन्स इन टर्म्स ऑफ ईच अदर. मतलब अगर आपके पास दो अननोन है और एक ही इक्वेशन है तो भाई साहब एक अननोन को दूसरे अननोन के टर्म में लिख सकते हैं. तो इसके लिए कोई आइडिया कोई फॉर्मूला है क्या? तो यस, अभी हमने देखा है. एनीबॉडी, व्हाट वाज दैट रिलेशनशिप? सर इसका यूज करके हमने उसे डिराइव किया है. देखिए मैंने आपको डिक्टेट नहीं किया कि नोट डाउन द फॉर्मूला. बहुत जगह पे कोशिश क्या होती है, लोग कहते हैं नोट डाउन द फॉर्मूला. वो स्टैंडर्ड है, नोट डाउन कीजिए. ऐसा स्टैंडर्ड विंडर्ड नहीं आता है. अगर हमें इंजीनियरिंग करना है वी शुड नो द बेसिक फॉर्मूला जहां से वो बातें डेवलप कर सकते हैं, हम लोग ढूंढ सकते हैं, आगे लेके जा सकते हैं. श्योर? सो दैट इज द फर्स्ट पार्ट जहां पे हम लोग फोकस करते हैं. एंड व्हाट वी कैन से कि सर उसका आंसर भी हमें आएगा. एंड दैट आंसर कैन बी रिटन एज पी इज इक्वल टू सिग्मा वन ए वन प्लस सिग्मा टू ए टू. बोलिए, यहाँ तक तो क्लियर हो गया. मतलब हम लोग ये कहेंगे कि भाई साहब जब मुझे कोई न्यूमेरिकल एरिया फाइंड आउट करेंगे, सेकंड वन वी ट्राई टू गो फॉर वैल्यू ऑफ पी द लोड अप्लाइड, एंड थर्ड वन वी ट्राई टू फाइंड आउट एन वैल्यू विच इज कॉल्ड एज एन एम. व्हाट इज मीनिंग ऑफ दिस एम? एम का मतलब क्या होगा? सर एम का मतलब है मॉड्यूलर रेशियो. एम का मतलब क्या है? मॉड्यूलर रेशियो. एंड ऑलरेडी हमने बात किया है एम कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द फॉर्मूला ई वन अपॉन ई टू. M can be calculated using the formula E1 upon E2. Sure. Abhi last point, this is the most critical one. यहाँ पे मैक्सिमम बच्चे कंफ्यूज होते हैं या उनके दिमाग में कभी कभी समझ में नहीं आता है, कंफ्यूजन आता है, गलत फहमी आती है कि सर अगर दो मटेरियल्स है तो उनमें से कौन से मटेरियल को मैं E1 कहूंगा एंड कौन से मटेरियल को मैं E2 कहूंगा. पेपर में हमें कैसे समझ में आएगा कि विच विल बी E1 एंड विच विल बी E2? तो जब हम लोग यहाँ पे फोकस करते हैं तो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट पे हम सबको ध्यान देना है कि मॉड्यूलर रेशियो, कीप दिस थिंग इन माइंड, मॉड्यूलर रेशियो इज ऑलवेज ग्रेटर देन वन. मॉड्यूलर रेशियो इज ऑलवेज ग्रेटर देन वन. एंड व्हेन वी से यस इफ इट इज ग्रेटर देन वन, तो हमें जब भी दो मॉड्यूलर दिखेंगे, जब भी दो ई के वैल्यूज दिखेंगे, तो हम लोग जो सबसे बड़ा वैल्यू है, मतलब एक कैपिटल ई का एग्जांपल लेते हैं तो वैल्यू है 2 इंटू 10 रेस टू 5. एक क्या वैल्यू है? 2 इंटू 10 रेस टू 5 E1. एक ई बोला हमने, वी आर नॉट गोइंग टू से इट एज E1. एंड दूसरा ई मैंने आपको बोला 7 इंटू 10 रेस टू 4. ऑब्वियसली बोथ आर न्यूटन पर mm स्क्वायर ओनली. सो एनीबॉडी विल लेट मी नो वेदर इट इज E1 या E2. सर मैक्सिमम टाइम E1 एंड E2 में कौन सा E1 एंड कौन सा E2, अगर ऐसे क्वेश्चन आपके सामने आता है तो बच्चा पहला ये मिस्टेक करता है, इसे अरे ये सब 7 है, दिस इज 17, दिस मस्ट बी व्हाट वी कैन से बिगर वैल्यू. ये मिस्टेक होती है दोस्तों. बच्चे दो को 2 को देखते हैं या 17 को देखते हैं? बच्चा 2 को देखता है एंड 17 को देखता है. सर ये गलत है. क्यों? क्योंकि उसके आगे का पैरामीटर देखिए, वो 10 रेज़ टू 5 है और ये 10 रेज़ टू 4 है. Is that clear? So, हमें दोनों पैरामीटर पहले एक ही इसमें कन्वर्ट करने हैं. अगर ये 17 into 10 raise to 4 है, 17 into 10 raise to 4 है, तो हम लोग लिखेंगे 1.7 into 10 raise to 5. And now we can do the comparison. मतलब मैंने क्या बोला? कॉम्पिटिशन के लिए, कंपेरिजन के लिए सबसे पहले सबको एक कॉमन बेस पे लाने की जरूरत है. तो हमने दोनों को कॉमन बेस पे लाया. एंड जब हम लोग ये बातें कर सकते हैं तो आई कैन अश्योर यू हमें 100% कोई भी न्यूमेरिकल आ जाएगा. वी विल बी इन दैट पोजिशन टू सॉल्व एनी न्यूमेरिकल. श्योर? नाउ यू